अगर आपकी गाड़ी का ईजीआर चोक है, ब्लैक स्मोक प्रॉब्लम है, पिकअप ड्रॉप है, झटके लेने की प्रॉब्लम आ रही है, तो सबसे पहली चीज़ है कि आप अपनी कार का ईजीआर प्लस एयर इनटेक पूरी तरह से क्लीन कराएं। इनको क्लीन करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि एयर इनटेक अगर क्लीन नहीं होगा तो हवा जो है वो डायरेक्टली इंजन के अंदर फ्लो नहीं करेगी और वहाँ पर आपका पिकअप ड्रॉप और भी बहुत सारी प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी। तो ईजीआर हमेशा जब भी आप क्लीन करिएगा, तो जब ईजीआर चोक होता है बुरी तरह से तो उसको चेंज करने की ज़रूरत पड़ जाती है, क्योंकि जब आप उनको चेंज नहीं करते हो तो प्रॉब्लम क्या होती है कि उनको साफ़ करते वक्त ही ये लीक कर जाते हैं और लीक करने के बाद जो है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो जब भी ईजीआर को क्लीन करना हो तो कोशिश ये करिएगा कि ईजीआर में कोई भी तार, किसी भी चीज़, मतलब किसी भी तरह का मेटल यूज़ मत करिएगा। और जब भी अगर मेटल यूज़ करने की नौबत आती है तो मेटल के आसपास आप कपड़ा अच्छे से लपेट लें या फोम का इस्तेमाल करें, या स्प्रे बहुत आते हैं उनका इस्तेमाल करें, जिससे कि ईजीआर अच्छे से क्लीन हो जाएगा।